अगरबत्ती इम्पोर्ट होती थी उन्होंने दिल्ली लिए बहुत मेहनत की ऊपर तो से पेंट हमने बनाया में, में, में काफ़ी नए नए इनिशिएटिव लिए और यहाँ भी आकर उन्होंने ये दिल्ली को सुंदर करने का काम किया मैं अभी और सेंट्रल रोड फंटे पंद्रह सौ करोड़ रुपये मैंने उनके लिए रखे हैं और उनकी मार्गदर्शन में और कोई अच्छा काम किया सर यहाँ पे लगाने के पीछे क्या कुछ एक रीजन होगा कुछ सर ये एयरपोर्ट पर जाने के लिए सब लोग जाते हैं आज तो मैं सुबह हवाई यानी एयरपोर्ट से घर गया तभी मुझे लगा कि मैं कौन से नई जगह पे आया मुझे बहुत खुशी है कि सक्सेना साहब ने इस रोड के बारे में खुद बहुत मेहनत और परिश्रम करके उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से इसको सजाया है हम लोगों को जैसे अच्छा लग रहा है वैसे जी ट्वेंटी के लिए जितने भी लोग आएंगे उनको बहुत खुशी होगी हमें विशेष रूप से खुशी इस बात की है कि हमारे राष्ट्रीय महामार्ग पर हमारे सक्सेना जी ने इंटरेस्ट लेकर एक बहुत अच्छा काम किया है और निश्चित रूप से हमारे देश की प्रतिमा में ये सुंदर रोड बनने के कारण बहुत बदल जाएगी मुझे याद है मैं दिल्ली के लिए बहुत नया हूँ जब पहली बार मैं दिल्ली आया था तब से लेकर त्रस्त था हवाई जहाज पकड़ने के लिए तौला कुहा में दो तीन बार मेरा हवाई जहाज भी मिस हो गया ऐसा रश ऐसा ट्रैफिक जाम इतना पोल्यूशन तो बाद में हमने पहली बार ये ब्रिज बनाया और ये रोड को दुरुस्त किया सक्सेना साहब ने हमको पुलिस स्टेशन की भी जगह दी जो कार्नर है वहाँ थोड़ा ट्रैफिक जाम होता है वहाँ हम लोग काम कर रहे हैं वहाँ फ्रिज का करने का तो वहाँ का भी ट्रैफिक जाम खत्म हो जाएगा और ये जो डिफेंस ने भी जगह दी जो यहाँ पलटते हैं ना राइट टर्न लेफ्ट टर्न एयरपोर्ट के उसको भी अब लेन बढ़ेगी दो वहाँ से वो भी काम हो जाएगा तो दिल्ली के रोजमर्रा जिनके जीवन में हर बार यहाँ से जाना पड़ता है उनके लिए बहुत सुविधा होगी और द्वारका एक्सप्रेस हाईवे भी अब पूरा हो रहा है उसके कारण इस रोड का पचास टक्के ट्रैफिक कम हो जाएगा तो बहुत अच्छा काम सक्सेना जी ने किया मेरे साथ वो खादी ग्राम उद्योग कमीशन के अध्यक्ष थे तब मैं मंत्री पद में चलेगा तब विशेष रूप से अगरबत्ती इम्पोर्ट होती थी उन्होंने बिजली लिए बहुत मेहनत की गोबर से पेंट हमने बनाया एम एस एम ई में काफ़ी नए नए इनिशिएटिव लिए और यहाँ भी आकर उन्होंने ये दिल्ली को सुंदर करने का काम किया मैं अभी और सेंट्रल रोड फन के पंद्रह सौ करोड़ रुपये मैंने उनके लिए रखे हैं और उनकी मार्गदर्शन में और कोई अच्छा काम नहीं सर यहाँ पर लगाने के पीछे क्या कुछ एक रीज़न हो कुछ सर ये एयरपोर्ट में जाने के लिए सब लोग जाते हैं हाँ जी और देखो फर्स्ट इंप्रेशन वही होता है जो रेलवे स्टेशन और एयरपोर्ट पे उतरने के बाद शहर में जब एंट्री होती है तो शहर कैसे दिखता है उसे भी इम्प्रेशन होता है और ये हमारे यहाँ कमी थी कभी कभी आपको पुराने चित्र का मैं ज़्यादा चर्चा नहीं करूँगा और मैं जब यहाँ से आता था तो ट्रैफिक जाम ही केवल नहीं था बाकी अभी यहाँ देखो इतने रोड पर लोग खड़े रहते थे वहाँ टॉयलेट वाशरूम बनाई गई तो लोगों की सुविधा का भी ध्यान देकर भी ये अच्छी तरह से एक सुंदर पूरा काम हुआ है मैं एन एच आई की तरफ से ये काम उन्होंने निष्ठ ले किया है इसके लिए उनको बहुत बहुत धन्यवाद